हेलो वेलकम बैक दोस्तों, मैं अमित और आज हैं डॉक्टर हरीश साहब के साथ जो आज शोल्डर पेन का ट्रीटमेंट करेंगे। फुल स्पैन बॉडी अलाइनमेंट है, तो देखिए कैसे रिलीफ करते हैं। लास्ट तक देखिए, मज़ा आएगा। नहीं, ट्रस्ट मी, वो गर्दन वाला हो गया है, अब उसकी साइड लाइट है। इसके लिए है ना, यूज करना है। आशा है कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लेके आ सकूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।